सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले आपको। साहिल टेक्निकल बाउट में आपका स्वागत है दोस्तों। आज की इस वीडियो में एक डीटीएच रिपेयर करने वाला हूं, जिसमें क्या कमियां क्या फॉल्ट है मैं बताने वाला हूं। तो इस वीडियो को पूरा देखें। अगर हमारे चैनल में पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। तो मैंने इसे पहले से ही खोल लिया है। इसके अंदर ये डीटीएच कार्ड है, मतलब डीटीएच कार्ड ये है और ये है डीटीएच सप्लाई। तो इसमें मैंने इसे खोल लिया, ये भी मैंने खोल लिया है और ये भी मैंने निकाल लिया है इसमें से जैक से। और इसका जैक मैं निकाल देता हूँ। ये तो हमारा सही है फिलहाल, पर इसमें तार टूटा हुआ है, इसे मेरे फिर से वायरिंग करनी होगी और ये सही है। और इसका जैक मैं निकाल लेता हूँ। इसमें ये ख़राब हो चुका है, इसमें लाइट ब्लिंकिंग कर रही है। ये जो लाइट है एलईडी लाइट से ये ब्लिंक कर रही है, ये ऑन ऑफ हो रही है। इसका सब कमियां इसमें ज़्यादा कमियां आ चुकी, जो कि आईसी में कमी आ चुकी है। ये बनने के लिए सही नहीं है, इसे हम इसे हटा देते हैं और इसमें हम नया डालेंगे, वो भी आपको दिखाते हैं। वो ये रहा और ये पुराना वाला, ये नया वाला, इसे हमें रिपेयर करना है आज। इसे हम यहाँ पर इंस्टॉल करेंगे और ये निकाल के हटा देंगे। ये इसकी आईसी जा चुकी है और इसकी आईसी ये भी नया है, जो भी मार्केट से मैं लेकर ही आया हूँ। तो इस वीडियो को पूरा देखें, ये भी आपको बताता हूँ। तो दोस्तों मैंने इसे फंसा लिया है, देख सकते हैं आप। ये मैंने इसे लगा लिया है, उसमें हमें स्क्रू टाइट करना होगा एक और। ऐसे मैंने फंसा लिया है नया वाला और पुराना वाला है, जो कि अब खराब हो चुका है, नहीं बन पाएगा। जिसमें हम इसको कस लेते हैं बोल्ट यहाँ पर एक और। इसके बाद हम डीटीएच रिपेयर करेंगे, इसको जो तार टूटा हुआ उसे भी बना देंगे, ये आपको बताते हैं। अब इसका जैक इसमें फंसा देते हैं हम। ये फंस गया, ये पीछे सही है, ये उसका है। और अब इसकी हम वायरिंग कर लेते हैं। जैसे कि इसमें से तार टूटा हुआ है, देखिए ये सब टूट चुका है, ऐसे हम जोड़ लेंगे। Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. दोस्तों मैंने ये जैक निकाल कर, ये पुराना वाला जैक मैंने निकाल कर, देखिए ये मैंने जैक निकाल कर इसमें ये वाला जैक लगा दिया है, ये वाला। अब इसको हम इसमें ऐसे फंसा देंगे। ये मैंने इसमें फंसा दिया और इसको हमें इसमें फंसाना होगा। इसमें मैंने फंसा दिया है, इसको इसमें फंसाना है फिर से। ये इसमें फंस गया है, ये इसमें फंस गया है। अब इसे हमें साइड में कर लेना है, ये पुराना वाला है। अब इसे हमें यहाँ पर फंसा देना है। अब इसे एक बार ट्राई कर लेना है हमें। ये हमारा सीरीज है, ये सीरीज है।
ये हमारा चल चुका है। ये सारा बार हिल जाना है। ये देख सकते हैं हमारा चल चुका है। इसे हम हमारे इस वीडियो को देखने के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग। बाय बाय।